भगवान कुछ तो मदद कर दे। इतने सारे टेंशन एक साथ मुझे क्यों दे रहा है। नौकरी तो नहीं हुआ, अभी घर पर कैसे जाऊंगा। बहुत ज़्यादा टेंशन है, मेरे दोस्त लोग भी नहीं पूछते हैं। बहुत ज़्यादा टेंशन है, कल से क्या खाऊंगा क्या पीऊंगा, वही टेंशन सता रही है। समझ नहीं आ रहा है क्या करूँ। कुछ तो कोई तो हेल्प कर दो भाई, मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है।